गुड मॉर्निंग गाइस। चिली मॉर्निंग। अभी निकल रहे हैं हम जंगल वॉक के लिए, नेचर ट्रैक के लिए। बहुत ही ब्यूटीफुल मॉर्निंग है। ये देखो, काफ़ी ठंड है, हवा भी बहुत ठंडी है। अभी ये रूट पकड़ेंगे हम यहाँ से जाके, मोस्ट प्रॉब्ली नीचे से जाके वहाँ से निकल के कोई रूट है नीचे से। एक यहाँ पे रूट है ऊपर जाके, एक यहाँ से रूट है ऊपर जाके, एक रूट है यहाँ से। अब जो गाइड हमारे साथ जा रहे हैं वो काफ़ी एक्सपीरियंस है, जिसके बारे में मैंने बताया भी था। बोलते हैं सब जंगल बैकवर्ड एंड ऑल्सो मैंने 7 सिस्टर इन्हें बोला जाता है। अच्छा ये अच्छा, मैक्सिमम एक ग्रुप में साथ रहती होती हैं। तो यहाँ जो हम चल रहे हैं यहाँ पे भी नॉर्मल है, मतलब साइटिंग्स ये सर है ना। इसमें भी टाइगर वगैरह नॉर्मल दिखते हैं इधर भी। ये सर ये सारा ये मतलब पानी वाला ही लगा है, जैसे पानी है ना, बरसाती ये नदी। सब मौसम यहाँ पे वल्चर्स होते हैं। वर्चर्स होते हैं बट अभी तो बहुत ट्रैकिंग कर रहे हैं सफारी जोन, चिला जोन या फिर उधर अगर बर्डिंग के हम लोग जा रहे हैं, झील झील है। अच्छा, अगर उस साइड जा रहे हैं तो उस साइड में हमें देखना है। इस जोन को कहते हैं, इस जोन का नाम क्या है? ये बेसिकली मतलब ये तो विलेज का नाम, विलेज का नाम है, इसको बोलते हैं सयार। सियार। सयार सियार, अच्छा। जो हमारे रिजॉर्ट है मतलब। और इसके अकॉर्डिंग अगर देखें तो ये चिल्ला रेंज के अंदर है। चिल्ला रेंज में। ये तो वल्चर्स यहाँ पे काफी बड़े बड़े हैं, जैसे। वल्चर्स में भी काफ़ी स्पीशीज है। हाँ हिमालयन वल्चर है, ग्रीफन वल्चर है, इजिप्शियन वल्चर है हाँ। और रेड बिल्ड वल्चर है, सिलेंडर बिल्ड वल्चर है। अच्छा, तो क्या वाइट वाला साइज जो होता है उसका? उसका साइज अगर वो बैठा है हाँ। नॉर्मली तो कितना बड़ा साइज है। अच्छा, एंड अगर अपने विंग्स अगर करता तो लाइक ना तो हो जाएगा। वो भी बहुत बड़ा था। वाइट वाला जो था वो कौन सा होता है, जो वाइट में बता रहा हूँ, मतलब वाइट देखा था हमने वहाँ पे। इधर से उसका वाइट ही था। हाँ मतलब मुंह मुंह, हाँ हेड वाइट था हाँ। इजिप्शियन वल्चर बोलते हैं। अच्छा येलो बीक होगी उसकी। नहीं, येलो नहीं थी, येलो नहीं थी। आई थिंक विंग्स ब्लैक थे ब्लैक। और मुंह मुझे होती है, बीक होती बीक और ये सब। मैं बीक हो सकता, मैं ध्यान ना इतना हो, बट मुंह हेड पूरा वाइट था। वाइट ब्रॉड वैक्टिल ये वाटर बर्ड। अच्छा, इजिप्शियन लोग, इजिप्ट से रिलेशन है कुछ। ये अच्छा, वो रहता, माइग्रेटरी बर्ड्स है वो। माइग्रेटरी तो नहीं है। हम्म, तो इजिप्शियन इसलिए बोला जाता है कि वो मोस्टली हमें मतलब सिटी साइड में भी मिल जाता है। अच्छा अच्छा। ओके। ये डियर पर मार्क्स है देखिए। डियर के हैं? ये सर तो ये कौन ये सा मतलब डियर? ये मतलब स्पॉटेड डियर। अच्छा ये स्ट्रेट है मतलब। ये सर ये ऐसे स्पॉटेड ऐसे। डियर के पर मार्क्स हैं एंड इससे भी जो थोड़ा सा बड़ा साइज होगा वो होगा सांबर डियर का। अच्छा ये ओके। और पार्किंग डियर, उसका कैसा होता है? जंगल कैट ये है। अच्छा, अच्छा ये
3 3 होते हैं Four, उसके साथ? four है Four? उसके अच्छा ये फीमेल्स के मोस्टली प्रॉब्लम है। अच्छा फीमेल्स कैट के, ये जो मेल कैट के होते हैं हाँ। उसके क्या होता है, नेल्स जो होते हैं हाँ जितनी भी बिग कैट्स और स्मॉल कैट्स हैं हम्म। इसमें क्या होता है, जो फीमेल्स होती हैं उनके हाँ। नेल्स आउट होते हैं। अच्छा अच्छा। तो स्पेशल ये चीज़ें उनकी आ जाती हैं। अच्छा, जो ऊपर cuts ओके हैं। ओके यस, ओके एंड जो मेल होता है उसके एक राउंड में आते हैं, ये नेल्स अच्छा, उसका आउटिंग नहीं होते। अच्छा यस तो फिर ये कैट्स में भी फीमेल कैट्स ही शिकार करती हैं ज्यादा? नहीं मैम, कैट्स में वो खाली लायंस में। तो इसको हम फॉलो कर सकते हैं? ये तो हम लोग इस तरफ जा रहे लगता है, इस तरफ गए हैं। साइड में गया है, इस तरफ गए साइड हैं। से आगे देखिए, हाँ। और हाथ से अगर निकलते हैं तो जंगल गाइड का पैराकीट्स। क्या नाम है? पैराकीट्स। पैराकीट्स। सर ग्रुप में ही नॉर्मली होते हैं। यस, क्योंकि इंडिया में पैरट स्पीसीज में एक ही मिलता है बस, वर्नल हैंगिंग पैरट। अच्छा अच्छा एंड अदर जितने भी हैं सब पैराकीट्स हैं। ओके। अच्छा एंड इसमें भी अलग पैराकीट्स मतलब कि बाहर जो माइग्रेट नहीं है? नहीं नहीं मैम, हाँ। होती यही है। पैराकीट्स में क्या होता है, ये बड़े साइज के होते हैं अच्छा इंडिया में जो होते हैं, हाँ और जो पैरट होता है बेसिकली उसका साइज छोटा होता है। अच्छा जो वर्नल हैंगिंग पैरट है उसका साइज मतलब लाइक इतना बड़ा होता है बस। अच्छा अच्छा जी। तो वो जो लंबा वाला पैरट होता है जी वो यहाँ का नहीं है? नहीं, अब ये जो बुशेस है इन्हें बोलते हैं लैंटाना। अच्छा लैंटाना। लैंटाना बुशेस। अच्छा एंड बेसिकली ये इंडिया की नहीं। अच्छा यस, ये हर जगह आपको देखने को मिलेंगी। बेसिकली ब्रिटिशर्स इसे अपने गार्डनिंग में यूज करने के लिए लेके आए थे। अच्छा अच्छा ओके ओके, अच्छा। तब से फ्री ये है। ग्रोथिंग इतने फास्टली करती है कि इसके शीड्स जो अगर कहीं पड़ जाए हाँ। तो प्रोबेबली मतलब इसे पानी की भी, अगर पानी नहीं भी देंगे हाँ तब तो भी। grow उस करेगा। टाइम में खुद ही ग्रोथिंग करने लगी। वो इसे बोलते हैं हिंदी में हल्दू। हल्दू जी, ये किस चीज का प्लांट है? ये प्लांट नहीं मैम, हाँ, बेसिकली वैसी tree। ट्री है। हाँ अच्छा अच्छा वैसे हाँ। और उसके ऊपर उसके ऊपर पीपल ने ग्रोथ कर रखी है। ग्रोथिंग की है। एंड ये होता है इनकी सीड्स। अच्छा एंड जंगल को बढ़ाने में सबसे पहला हाथ जो आता है वो आता है बर्ड्स, हाँ, अच्छा क्योंकि वो spread सीड्स करते खाती ना, हैं और वो हाँ। स्प्रेड करते हुए जाते हैं। ये वो जो आप कल बता रहे थे। क्या चीज़ है आप ही बताओ? इसे बोलते हैं रोहिणी ट्री, अच्छा और हिंदी में बोलते हैं इसे सिंदूरी पेड़। अच्छा इससे सिंदूर बनता है? ये देखिए ना, मैंने तोड़ा, ये जो इसका है बाहर का है, हाँ ये बेसिकली पाउडर है। अच्छा तो नेचुरल सिंदूर में पहले इसका यूज़ होता था। अच्छा इन्हें सुखा के इसका ये पाउडर निकाल के हाँ। उसे पानी में मिक्स करके उसमें यूज़ होता था सिंदूर में। अच्छा Yes, एंड एलिफेंट का ये फेवरेट फूड होता है, अच्छा जंबो का। अच्छा इसे बोलते हैं मेलोटस बेंगालेंसिस। अरे वाह। जी, ये देखिए मेरे हाथ में क्या चुभ हाँ रही पूरा ही है। पाउडर हाँ, है ये ऊपर से और तो इससे सुखा के ये पाउडर पूरा इजीली निकल जाता निकल है। जाएगा। जी, ओ उसमें तो वो लिक्विड निकल रहा है कुछ। यस, वो पाउडर निकल रहा था बाहर का। पूरा दबा दिया आपने? क्रश किया था मैंने, देखा था। अंदर तो अभी वो कच्चा है, ग्रीन है। हाँ अभी green है। इसको सुखाना पड़ेगा तो ये पूरा ही ऐसा हो जाएगा। सूख के पूरा पाउडर निकल जाता है इसका। Good। अभी मोस्टली इस जगह पे मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि केमिकल वाला सिंदूर वगैरह, तो वो लोग ये करते यूज़ हैं करते हैं, अभी भी यूज़ होता है। हम्म। या